ये देखिए हमारे चाचा जी यहाँ बैठे हो, और हैरी भाई जी यहाँ, सुरेंद्र जी, अश्वनी जी, और हमारे सुनील जी, सुनील छेत्री फुटबॉलर सुनील छेत्री, लेकिन ये फुटबॉलर नहीं, ये कुक है। और ये हमारे देखिए यहाँ पे हम सभी, ठंड है हमारे चाचा जी, देखिए ठंड की मैं जैकेट पहन के आए हुए, हम थोड़ा सा अग्नि का जो है सहारा लेते हुए, ताकि जो है अपने शरीर को गर्मी दे सके। ऊर्जा प्राप्त करने के लिए ये लास्ट स्रोत यही है हमारे पास पड़ा हुआ, और कोई ऊर्जा ऊर्जा किसी से नहीं होती प्राप्त। ये ऊर्जा ये लास्ट की, और अपने सुरेंद्र जी को बहुत कमी है, सुरेंद्र जी ऊर्जा की कमी है। ये हमारे क्लासमेट है। इसके आने के बाद ही उठते, और शाम को सूर्य को छपने के बाद ये घर के अंदर हो जाती है। तो आज ये सुअर वगैरह जो सुअर वगैरह तो टाइम से निकल जाते। क्यों जी, क्यों जी? हाँ बिल्कुल, हाँ जा, सुअर हो गए, तेंदुआ हो गए, गो टू होम नहीं, प्ले कार्ड्स खेलने।